दोस्तों, आपने अक्सर तोते को इंसानों की तरह बोलते देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जानवरों में सिर्फ तोता ही इंसानों की तरह क्यों बोल सकता है? तो चलिए जानते हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक बोलने की क्षमता रखने वाले पक्षियों के दिमाग में वोकल लर्निंग को नियंत्रण करने वाला एक केंद्र होता है, जिसे कोर कहते हैं। और साथ ही तोते के दिमाग में इस कोर के अलावा एक कोशिका भी पाई जाती है, जो बोलने और सीखने में मदद करती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि तोते की कुछ प्रजातियों में यह कोशिका सामान्य से कुछ बड़ी पाई जाती है, जिसके कारण वे ज्यादा अच्छी तरीके से इंसानों की आवाज नकल कर पाते हैं।